रुको जरा। तुम ठीक से सोई नहीं? पहले तो नींद आ गई थी, फिर बाद में दिमाग इधर उधर घूमने लगा, उसके बाद मुझे नींद नहीं आई। मुझे भी। हम डोंगसन सिटी वाले मिस्टर ही को अपना गुरु और पिता मानते थे। कल रात मैंने अपने सीनियर से बात की थी। डोंगसन सिटी बहुत परेशान है कल से। ठीक है। विमेन 9 बॉल फाइनल पहले शुरू होगा। चलिए मिलकर हमारे प्लेयर्स का स्वागत करें। आइए। ओके, चलो। इन दोनों चेहरों को हम सब जानते ही हैं। इन दोनों ने ही पिछले साल खूब नाम कमाया है एक साथ। पहली हैं हमारी यिनगुओ, पिछले साल से ही पूरी दुनिया की नजर है इन पर। दूसरी हैं लिu शिरान, जो रिटायर होने के बाद वापस लौट आई हैं मैदान में। अब ये दोनों तैयार है। लेडीज एंड जेंटलमैन, विमेन्स 9 बॉल फाइनल शुरू होने जा रहा है। आ जाइए। चलिए 3, 2, 1 शुरू। गुओ शुरू करेंगी। यिनगुओ की बारी। बुरा हुआ, कितना करीब था। इस वक्त एक छोटी सी गलती पूरा गेम पलट सकती है। जब ऐसे दो प्लेयर्स खेलते हैं तो ये होता ही है। क्या गेम है, आखिर तक पता नहीं चलता कि कौन जीत रहा है।
शिरान ने गलती कर दी। यिनगो के पास मौका आ गया और वो तैयार है और यही मौका तय करेगा कि यिनगो जीत सकती है। जैसा कि हमने पहले भी देखा है, यिनगो ऐसे दबाव में बहुत अच्छा खेल जाती हैं और जीत जाती हैं। हमें देखकर पता चल रहा है कि वो दबाव में हैं और गलती नहीं करेंगी। ये वो आखिरी शॉट होगा जो बता देगा कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा इस फाइनल मैच में। मुझे लगता है मैं प्लेयर से भी ज्यादा नर्वस हूँ अब। शानदार। कॉन्ग्रेचुलेशंस। थैंक यू। लेडीज एंड जेंटलमैन, इस साल की हमारी 9 बॉल चैंपियन है यिनगो चाइना से। Congratulations to Yingo. तुम्हारी फ्लाइट आते ही मैं तुम्हें लेने आ जाऊंगा। जियांग यांग को इस बार बड़ा झटका लगा है और डोंगसिन सिटी को ये यांग ने संभाल लिया है।